कैटल फिश बोन और कैल्शियम ब्लॉक देना बजरी को ब्रीडिंग के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर वो आप नहीं दे पा रहे हैं तो कम से कम लाहौरी नमक और एक ईंट का टुकड़ा आप दे सकते हैं। ये जो ईंट का टुकड़ा है आपको आसानी से कहीं भी मिल जाएगा और इससे भी बर्ड आपका ब्रीड आसानी से करेगा और इसको मिनरल्स का जो कमी है, कैल्शियम का जो कमी है, इससे भी इसका काम हो जाता है। मेरे पास देखिए अच्छा खासा ब्रीड आ रहा है दोस्तों। और अगर आपके पास भी बजरी तोते हैं तो आप उसको एक ईंट का टुकड़ा या फिर दिया का टुकड़ा, जो दिया हम लोग जलाते हैं दीपावली में, उसका टुकड़ा दे देंगे तो उसको भी वो खाएगा। या फिर आप मटकी देते होंगे तो देखते होंगे मटकी को भी स्क्रैच करने लगता है, मटकी को भी खाना स्टार्ट कर देता है। तो उससे अच्छा है कि आप ईंट का एक टुकड़ा दे दीजिए। इसी तरह के वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, जिससे कि बर्ड का हेल्थ अच्छा रहे।